आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एक वायरलेस हेडसेट की। तो दोस्तों मैं अभी हेडसेट का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। दोस्तों ये देखिए, ये है हमारा हेडफोन। हम इसे हेडफोन और हेडसेट जो भी कह लें। यहाँ पे देखिए, ये हैं इसके वॉल्यूम बटन्स। आई होप आपको स्क्रीन पर अच्छे से दिख पा रहा हो। ये हैं ऑन ऑफ के बटन्स। इससे हम इसे ऑन कर सकते हैं। मैं आपको इसे ऑन करके दिखा दे रहा हूँ। ये देख सकते हैं, ये ऑन हो गया है। ये हैं इसके बर्ड्स और ये है इसका अटैचमेंट। ये अटैचमेंट कुछ इस तरीके से लगेगा और ये अब हमें गाने सुनाने के लिए एकदम रेडी है। तो दोस्तों, आपको अगर मेरा वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।